और चल। सो गाइस, वेलकम माय चैनल सुपर बाय अनिर्बाण। और मैं अनिर्बाण हूँ। सो आज हम खेल रहे हैं से ओनली क्रॉसबो चैलेंज। आपने जो रिकमेंडेड किया था, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। गाइस, पहले मैं बताना चाहूँगा कि लाइक कमेंट एंड शेयर सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। चलिए। ওই শুধু ক্রসবো বলে আমাকে দিবি, ঠিক আছে? শুধু ক্রসবো। হ্যালো সুব্রত। रोजक चले। हेलो। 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 ओए सुन रहा है? बोल रहा हूँ क्रॉसबो मिलेगा तो बताना मुझे। ओनली क्रॉसबो। ओनली क्रॉसबो मिलेगा तो बताना। पिस्तौल रखूं क्रॉसबो चैलेंज में? ना ना ना। और एक कोई आ रहा है। मार मार मार। कोई है, मार। সরলে তো লুবো। সরবি তো। সরলেই ব্যাগটা। कोई है देख। कोई है। शाबाश। ओनली क्रॉसबो है। ফেলে দিবি। ফেলিব এক্ষুনি, দাঁড়া। ফেলে দিচ্ছি। ফেলে দিচ্ছি রে ভাই। এলে।
अरे बोल तो रहा हूँ। हेलो। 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 सुन रहा है? हेलो। हाँ, सुन रहा है कि नहीं बोल। हेलो हेलो हेलो। अबे सुनते बच्चों? हेलो। हेलो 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 हेलो। अरे अरे কথা তো বলতেছি, এবার শুনতে পাও না তুই? क्रॉसबो बेचो क्रॉसबो। ওকে ঠিক। হ্যাঁ দাঁড়া, আমি অটো ওইটা অফ করে দাও না। পিক আপ, অটো পিক আপটা। চ। হ্যাঁ রে, লিবনি শুধু ক্রসবো চ্যালেঞ্জ। আরে ইউটিউবে ছাড়তে হবে না, ফলোয়ার রেকমেন্ডেড করছে অনলি ক্রসবো চ্যালেঞ্জ। यूएमपी 9 पे ना चले ले। লিবি তো দে দেবো আমি তোকে, টেনশন লিস না। আসছে কে একটা অন্য হাজি হাজি, দেখ ও দেখ, ওই দেখ ও দেখ, ওই দেখ আগের দিকে মার, দুজন আছে। আমার যে কোনো ক্রসবো টসবো নেই না, নাহলে দিয়ে দিতাম এখান থেকে। মারবি তো। হ্যাঁ, আরেকটা এই পাশে পাশে, আরেকটা এই পাশে, এই যে এই ঘরে, লাল ঘরে। লাল, এই যে আমাদের সোজাসুজি লাল ঘরটা। মার মার ভাই মার। मार दिया। चल ओके। तो गाइस मैं किल इसलिए नहीं कर रहा क्योंकि मेरे पास कोई, मैं तो जानते हो गन नहीं ले सकता, और क्रॉसबो सेव है, इसलिए क्रॉसबो भी नहीं है मेरे पास, इसलिए मार नहीं पा रहा हूँ। तो मेरा फ्रेंड है एक, वो मार रहा है, मैं उसे बता रहा हूँ। यहाँ पे 5.56 है यहाँ पे। लाल बिल्डिंग में आजा, लाल बिल्डिंग में है। लाल बिल्डिंग में ले लिया, बहुत बढ़िया, चल। आजा, यहाँ पर भी है, आजा ले ले, यहाँ पर आजा ले ले।
MP9 का बुलेट है। चला जा। आजा आजा आजा, चलते हैं। क्रॉसबो नहीं मिल रहा। हाँ हाँ हाँ। अरे প্রচুর শরীর খারাপ। হ্যাঁ করছি। ক্রসও পাইনি আমি এখনো, একটাও ক্রসও পাইনি। कैसे घुस रहा है अंदर। हम्म हम्म। हाँ यहाँ पे नीचे हूँ, आजा पास बर्गर में। क्रॉसबो नहीं मिल रहा यार एक। आजा, क्या कर रहा है। सो गाइस मैं सिर्फ बॉम्ब्स और हेल्थ ले रहा हूँ। बढ़िया बढ़िया बढ़िया। स्नाइपर है, ले ले, बहुत काम देगा। MP9 फेंक दे। एमपुश, वही तो बोल रहा हूँ, फेंक दे MP9 और MP9। हाँ M416 और मिनी 14 रख। ओनली 5.56, ज्यादा ले सकता है सब कुछ। क्रॉसबो का तीर मिल गया, बढ़िया। अरे उस तरफ देखना, वो देख, वो देख पीछे। हाँ हाँ सही है। 5.56 यहाँ पे। 5.56 यहाँ पे चाहिए तो ले ले। रुक मैं लेके आता हूँ और देता हूँ, रुक। क्रॉसबो का तीर मिल गया लेकिन क्रॉसबो नहीं मिला, एरो मिल गया क्रॉसबो का। ये लो ये लो ये लो, ये ले ये ले ये ले। 5.56, 5.56। चल चल चल। ओके ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, यहाँ पे 5.56 ले ले, 5.56 ले ले। 5.56 एटलीस्ट 300 रख, ठीक है। हाँ ठीक है, और नहीं चाहिए, इतना ही रख। और अभी बस हेल्थ रख, हेल्थ। और कुछ नहीं। ओके
ठीक है। कौन है? सो अभी तो गाइस मुझे कोई क्रॉसबो नहीं मिला, देख देख रहे हैं आप लोग। हाँ मिल गया, क्रॉसबो मिल गया, क्या बात है। सो गाइस हमें क्रॉसबो मिल गई है। हाँ यहाँ पे क्रॉसबो मिल गया मुझे। चल आजा। चल चल चल। आजा, यहाँ पे कार है यहाँ पे, आजा। मुझे गाड़ी मिल गई, आजा। सो गाइस हमें क्रॉसबो मिल चुकी है, देखते हैं अब कब तक हो सकता है खेल। गाइस मैं ये बताना चाहता हूँ कि जब भी आप क्रॉसबो से खेलो, सो अब कवर लेके करना चाहिए, कवर लेके खेलना चाहिए, क्योंकि कवर नहीं लोगे तो मार देगा, अगर आप क्रॉसबो से खेल रहे हैं तो। यहाँ पे हम रुकेंगे थोड़ी देर, लूटपाट करेंगे कुछ, फिर चलेंगे। रेड जोन है। हाँ एक बंदा मुझे दिख गया, वो देख। हाँ जो भी मारना। मार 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 मार, चल मार के आते हैं।
इधर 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 आजा, इधर है। कहाँ पे? किधर है? डायरेक्शन बता, डायरेक्शन। मार दिया। बहुत बड़ी। एक बंदा कहाँ गया ये बंदा? हाँ। डर बढ़िया। चल। यहाँ पे हूँ, तेरे नीचे नीचे हूँ। कहाँ पे मारा? कहाँ पे उन लोगों को? मार दिया। लूटा नहीं। चल। क्रॉसबो का ज्यादा तीर नहीं है मेरे पास। ज्यादा तीर नहीं है मेरे पास, एरो नहीं है मेरे पास ज्यादा। ओके ठीक है। चल। ऊपर से जा से। हम चल। चल रहा हूँ। अरे बिल्डिंग में ही चलेंगे क्योंकि यहाँ पे स्नाइपिंग कर रहा है कोई उस तरफ से। तेरे पास स्कोप है? स्कोप है तेरे पास? स्कोप है? स्कोप है तेरे पास? कौन सा स्कोप है? जरा मुझे 4x देना, जरा मुझे 4x देना। हाँ 4x 4x। अरे कोई आ रहा है, कोई आ रहा है। देख देख देख। ओ देख देख देख। घर के अंदर आ गया। मार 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 मार। अरे अरे एक तीर मेरा, मेरा एक तीर गया। अरे अरे अरे। हाँ स्नाइपिंग कर रहा है कोई। ओ देख। बस किस तरफ से कर रहा है पता चल जाए। अरे उस तरफ से, उस तरफ से। भाग भाई भाग। हाँ। इस तरफ से, इस तरफ से। इस तरफ से कर रहा है वो बंदा। ओ देख। छोड़ छोड़, मुझे पहले रिवाइव दे। रिवाइव दे पहले। हाँ सही है। सीधा, एकदम सीधा। करीब पे, करीब पे। रुक, वो आएगा, वो आएगा, वो आएगा तुझे। सदाई कर। वो यहाँ पे आएगा, तब देख लेंगे।
हाँ तो छुपे रहे ना। छुपे, हाँ ऊपर है, छुपे है। उस तरफ है, नॉर्थ ईस्ट 30 पे, 30 या 50 पे होगा। हाँ इस तरफ। जस्ट मुझे 4x देना, 4x। आ रहा है, आ रहा है, वो आ रहा है, वो आ रहा है। जानता था मैं वो आएगा। अंडे अंडे। रुक गया बंदा। उस तरफ ही है। 4x, 4x देना मुझे, 4x। कहाँ पे? मुझे नहीं मिला, मुझे नहीं मिला। अभी रुक। अच्छा अच्छा, दिख गया। वेट वेट वेट, इस तरफ ही है बंदा। जिसको मैंने देखा उसे नॉक कर दिया वो बंदा। चल चल चल, यहाँ यहाँ पे चल। यहाँ से चल, यहाँ से चल। चल आजा आजा। तू जल्दी से गाड़ी में बैठ, गाड़ी में बैठ। अरे वो देखो, बंदा बंदा बंदा। हाँ सर। हाँ हाँ, बैठ बैठ बैठ, जल्दी बैठ। नहीं नहीं नहीं, नहीं बैठ। मैं मत बैठ, मत बैठ। मिडिल पे है, हम मिडिल पे हैं। कवर पे रह। लेट जा, लेट जा। भाई लेट जा। अच्छा उस तरफ है बंदा। बंदा वहां पे उस टावर के पास। गाड़ी गाड़ी पे है। मेरे पास तीर भी नहीं है ज्यादा। सो देखते हैं। ले ले 4x, ले 4x से देख, 4x से देख के ले। तू 4x ले ले, तेरे पास गन है। 4x से देख ले, 4x से देख। आहिस्ता आहिस्ता आजा, आहिस्ता आहिस्ता आजा इस तरफ। आगे। यहाँ पे आ, यहाँ पे आ। जल्दी आ यहाँ पे। यहाँ यहाँ पे आ जा। ठीक है, रिवाइव दे। अरे अंदर घुस, मार देगा, अंदर घुस। हाँ अभी रिवाइव दे।
ओ लो लो बंदा मिल गया मेरे को सर सर छोड़ ना भाई तू ही चल किल तो कर दिया उसको किल कर दिया मैंने हेलो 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 सुन रहा है तू हेलो हेलो हाँ वो क्या है मेरे पास फ्री का था जो लो कुछ लो हेलो हेलो लो हेलो ओए और एक हेलो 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 अबे हाँ आस्ते आस्ते और एक बंदा है मेरे पास कहाँ पे गया कहाँ से तू तेरे लिए मैं अभी भी मार नहीं सकता बम भीग रहा बम है तेरे पास हाँ हाँ आस्ते आस्ते बॉल बम है तेरे पास हाँ है एक ही है मेरे पास नहीं तो बाकी सब तुम्हारे पास स्मोक है चल अभी स्मोक का करने का टाइम हाँ आ ठीक गया है ठीक है नो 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 हाँ वहाँ पे लोग बंदा है होने दे हमें देख देख उस है तरफ उस जाना है तरफ हाँ हमें उस तरफ जाना है ना हाँ चल उस तरफ ही बंदा है एक बंदा है एक और बंदा है एक ना बंदा है भाई आजा आजा जोन भी आ गया इस टाइम अरे वही तो इसलिए तो मैं इस तरफ आ गया आजा आजा देख रहे हैं वहाँ पे बंदा कहाँ पे है बे? देख लेता उसको मैं यहाँ भी किसी को भी बम फेंक दिया उसने आराम ही है लो बंदा कहाँ पे है, देख नहीं सकते हम कोई नहीं पता चल जाएगा है कहाँ पे बंदा लेट जा लेट लेट के कवर कवर ले इसको कवर लूँ मैं तेरे को अबे नहीं तू यहीं पे रह तो गाइस देखते हैं चिकन डिनर होगा कि नहीं इस तरह से और एक बंदा है भाई और एक बंदा है भाई हाँ लेकिन मेरे पास क्रॉसबो है ना मुझे दिखा भी तो मैं कुछ नहीं कर सकता है और मेरे पास एक एक ही गोली है मेरे पास एक ही एरो है हाँ तुम एक से तो मार भी नहीं सकते हो थोड़ी सी पावर हील होगा जाओ बस और कुछ नहीं होगा हाँ चलो बम फेंको ना वेट वेट बॉम्ब फेंक रहा हूँ मैं किस तरफ है किस तरफ बता तो इसको बम फेंको हाँ सही तो है किस तरह वो पहले से बम फेंक रहा था बट कहाँ पे फेंकेगा एक बार मालूम अरे रे आ गया जोन आ गया चल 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 जोन में ही तो हम लोग हाँ जोन में ही है कहाँ पे है यार बंदा हम लोग आग में आ गया बंदा कहाँ पे है बस दिख जाए एक बार ओरा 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 देख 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 कहाँ पे हाँ रुक बताता हूँ मैं रुक बता रहा हूँ कहाँ पे है वहीं पे कहाँ पे भाई वहीं पे रहे हाँ उस तरफ बंदा है कहाँ वो जो पेड़ है ना वो जो पेड़ हाँ सुन सुन फुल बूस्ट कर अपना हाँ फुल बूस्ट कर अपना देख रहा अरे कहाँ पे मार हाँ मार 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 बढ़िया सो गाइस चिकन डिनर मिल गया भाई देख ले देख ले चिकन डिनर मिल गया भाई लोग क्रॉस चैलेंज कंप्लीट हुआ सो गाइस लेट्स एंजॉय और गाइस जाने से पहले लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल को ये बताना चाहूँगा
लेटेस्ट अपडेट के लिए और मेरी वीडियोस लाने के लिए सब्सक्राइब कर देना भाई, और पास के बेल आइकन को दबा देना। तो ऐसे ही आप लोग देखते रहिए मेरी वीडियोस और अच्छे रहिए। गुड बाय।